तो आइए साथियों, स्वागत है आपका अपने एसआर क्लासेस 91 में। आज साथियों हम लोग सीखेंगे कि आपका जो डबल एस आता है, डबल एस का प्रयोग कब किया जाता है और किस प्रकार से डबल एस का प्रयोग होगा। और आज का साथियों जो आपका वीडियो रहेगा बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आज हमारा सबसे मेन मुद्दा रहेगा कि शब्द और शब्दांश जो है क्या होते हैं, इनमें क्या अंतर होता है। क्योंकि अधिकांश साथी हमारे जो हैं उनको शब्द और शब्दांश में अंतर पता नहीं है, और इसी प्रकार से जो उनको इंग्लिश पढ़ने और लिखने में काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में साथियों हम एस का डबल उच्चारण और ई का जो आपकी ई है, इसको बड़ी ई मतलब ई कब पढ़ते हैं और ए कब पढ़ते हैं। तो आज इन्हीं 2-3 फ़ॉर्मूलों से संबंधित वीडियो रहेगा, और आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। तो आइए साथियों यहाँ देखते हैं शब्द अथवा शब्दांश में। शब्द अथवा शब्दांश में केवल एक ही ओवेल हो जिसका शॉर्ट साउंड हो। अब साथियों साउंड किस प्रकार से होता है, कितने प्रकार के साउंड होते हैं, ये भी कुछ हमारे साथी होंगे जिनको शायद पता हो, और कुछ ऐसे होंगे जिनको नहीं पता होगा। तो इस पे हम डिटेल्ड वीडियो किसी दिन बना के संपूर्ण आपको दे देंगे। तो शॉर्ट साउंड हो और यस से समाप्त होने वाला हो तब इसको डबल लिखते हैं। साथियों क्या होना चाहिए, सबसे पहली कंडीशन दी है कि आपका या तो शब्द हो या शब्दांश हो, तो या तो आपका वर्ड हो या फिर सिलेबल हो। और कंडीशन क्या है कि ओवेल उसमें एक ही होनी चाहिए, एक ओवेल होनी चाहिए, और तब उसमें जो यस लगेगा उस यस को हम लोग डबल लिखते हैं। जैसे आपके पास दिया है पास, अब पी ए यस, ये जो यहाँ पे आपका है, ये आपका एक वर्ड दिया है तो पास है। इसी प्रकार से आपका लेस है, किस दिया है, बॉस दिया है, फर्स्ट दिया है, फास है ना। तो इस प्रकार से हम लोग क्लियर कर पाएंगे। और हम आपको पहले से ही बता रहे हैं कि बुराइयां तो प्रत्येक जगह पर मिलती ही हैं, इसलिए इस रूल का जो है कुछ एक्सेप्शन भी है, जिसे हम लोग अपवाद कहते हैं। जैसे आपका गैस दिया है, हिस दिया है, बस दिया है, तो ये साथियों आपका क्या है, अपवाद है। आइए साथियों हम अगला एक और नियम इसी से संबंधित देखते हैं। अगला साथियों दूसरा नियम जो दिया है, इसमें क्या दिया आपका कि शब्द शब्दांश के अंत में केवल ई हो। शब्द और शब्दांश के अंत में केवल ई हो, है ना, ई हो, और ई से शब्दांश समाप्त हो। जो शब्दांश हो वो कहाँ से, ई से समाप्त हो जाए तब ई का उच्चारण ई होता है। जो आपका शब्द दिया हो या शब्दांश दिया हो, तो उसे साथियों क्या करना है, ई से समाप्त हो जाना है। और जब ई से समाप्त होगा, और उसमें क्या है, जब ई से समाप्त होगा तब उसका जो उच्चारण रहेगा, उसका उच्चारण साथियों बड़ी ई की ध्वनि लेकर के आएगा। जैसे हम लोग देख रहे हैं वी, क्या दिया है, वी, मी, सी, ही और दी। ये जो यहाँ पर साथियों आपका दी दिया है, ये जो आपका दी दिया है, इसे कभी आप लोगों ने देखा होगा कई बार, तो ये दी आपका जो है दा भी पढ़ लिया जाता है। आपका जो दी है ये क्या है साथियों, दा भी पढ़ा जाता है। ये अलग का फॉर्मूला है कि दी को हम दा और दी को दी कब पढ़ें। आपको किसी डिटेल वीडियो जब बनाएंगे तो उसमें साथियों आपको हम बता देंगे कि दी को दी और दी को दा कब पढ़ना है। अब यहाँ थोड़ी बात कर लेते हैं, ये जो यहाँ पर वी दिया है, मी है, सी है, ही है या फिर दी है, ये शब्द हैं या शब्दांश हैं। आइए साथियों अगला नियम देखते हैं। शब्दांश में दो कॉन्सोनेंट के बीच में केवल सिंगल ई हो तब ई को ए पढ़ते हैं। जो आपका शब्दांश दिया होगा, दो कॉन्सोनेंट होना चाहिए
दो कॉन्सोनेंटों के बीच में ई होना चाहिए। जैसे आपका दिया है, जब आपके दो कॉन्सोनेंट दिए होंगे उनके बीच में ई दिया होगा तो ई को हम लोग क्या पढ़ेंगे साथियों, ए। जैसे आपका दिया है मैन, हैन, स्टेप और सेट, इस प्रकार से। अब साथियों यहाँ हम बात कर लेते हैं कि सिलेबल क्या है। जो सिलेबल है वो क्या होता है, तो सिलेबल शब्दांश में केवल एक ही ओवेल साउंड होता है। ध्यान रखना है साथियों, जिसे शब्दांश या सिलेबल कहा जाता है उसमें केवल एक ही ओवेल का साउंड आता है। जबकि यहाँ पर आपका दिया है एक ही साउंड होता है, जैसे आपका बेस्ट दिया है और टेस्ट दिया है। जबकि जो वर्ड यानी कि आपके शब्द होंगे तो शब्द में आपके एक से अधिक ओवेल साउंड होते हैं, जिसे वाटर दिया है और आपका क्या है टाइगर दिया है। अब यहाँ पर साथियों हम क्या करते हैं, चर्चा एक छोटा सा वर्ड को लिख लेते हैं, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि क्या दिया है। जैसे आपका एक वर्ड हमने ले लिया टी एच ई और आर ई। अब साथियों इसे क्लियर ये करना है ये शब्द है या फिर शब्दांश है। तो आपको दिया है कि शब्दांश में केवल एक वोवेल होगा, जबकि यहाँ पर आपके क्या है साथियों, दो बार ओवेल दिया है। एक टी एच के बाद में दिया है और एक आपका क्या है आर के बाद में दिया है। तो इस प्रकार से आपके शब्द होंगे, और जो शब्द होंगे तो उनका जो साउंड रहेगा वो अलग अलग हो सकता है। उसके जो ई दिए हैं दोनों का साउंड क्या है साथियों, अलग अलग रह सकता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।